एक ट्रेन का बिल्कुल फैक्ट बात बताते हैं आपको। क्या होता है कि जैसे मान लीजिए आप घर से खाना बना के आए, ठीक, फर्स्ट क्लास आपका स्लीपर एसी में कन्फर्म सीट है, सामने पापा की परी है, बिल्कुल टिप टॉप, लॉलीपॉप, लाली रे, इधर बिंदी, इधर झुमका। आप अब बासी तबासी खाना कैसे निकालिएगा बैग से भाई? अरे कहना क्या चाहते हो? और जैसे निकालिएगा पराठा, चाहे मान लीजिए ठेकुआ कुछ बनाए हैं घर से, बड़ा शर्म लगता है भाई, देखते कहते ओ भर गए, बड़ा बेइज्जती वाला बात है। और चक्कर में भूखले रहना पड़ जाता है, और नहीं तो खरीद के खाइए भाई, ट्रेन का खाना तो महंगा तो पड़ेगा भाई। यस, बिल्कुल सही, बिल्कुल फैक्ट है ये बात। बड़ा हरामी हो बेटा।